लेकिन ये सब सिखाने वाला कौन है? But who is the one who teaches all this? बोलो. Tell them. बाप ही पतितों को पावन बनाते. The father himself purifies the sinful. वो बाप बनता है सृष्टि पर आकर. He becomes the father after coming to this world. माता भी बनता है. He also becomes the mother. इसलिए पहला रूप आता है ब्रह्मा. That is why the first form that comes in front of us is Brahma. क्या? What? साधारण जो सृष्टि रची जाती है, मनुष्य जो हद की सृष्टि रचते हैं, तो बच्चा पहले किसके संपर्क में आता है? In the ordinary creation that is created, the limited creation that human beings create, in whose contact does the child come first? माँ के संपर्क में आता है. It comes in the contact of the mother first. माँ को पहचानता है. It recognizes the mother first. ऐसे ही. Similarly, परमात्मा बाप जिस मनुष्य तन में प्रवेश करते हैं. The human body whom the supreme soul father enters. वो मृदुल पाठधारी आत्मा है कृष्ण की सोल. Is the body of the soul of Krishna who plays a soft role. जिसके लिए शास्त्र में कहा गया हे कृष्ण नारायण वासुदेव. For him it has been said in the scriptures, Hey Krishna Narayan Vasudev, meaning praises in the name of Krishna. वो दोनों ही एक ही आत्मा है, नारायण अथवा कृष्ण. नारायण और कृष्ण both are the same souls. वही जन्म के चक्र में आते आते आखिरी जन्म में आकर के. After coming in the cycle of birth and death repeatedly, in the last birth. सिंध हैदराबाद में दादा लेखराज ब्रह्मा के रूप में जन्म लेते. He himself is born in सिंध हैदराबाद as दादा लेखराज ब्रह्मा. कलकत्ते में जाकर के उनकी जवाहरात की दुकान बनती है. After going to Calcutta, he sets up his own jewelry shop. और वहाँ वो अपना धंधा करता. And he does his business there. 60 वर्ष का होने के बाद उनका धंधे में मन नहीं लगता. He loses his interest in business after the age of 60 years. तो सत्संग में अपनी बुद्धि लगाते हैं. So he engages his intellect in a spiritual gathering. और उसी समय उनको भगवान के साक्षात्कार होते हैं, दुनिया का साक्षात्कार होता है. And at that very time he has visions of God, visions of the world. और वो साक्षात्कार के आधार पर. And as a result of those visions, वायरे हो जाते हैं क्योंकि उनका अर्थ उन्हें पता नहीं चलता क्या होने वाला है. He becomes excited because he doesn't come to know about their meaning. About what is about to happen. उन अर्थों को समझने के लिए वो अपने गुरु से पूछते हैं. To know the meaning of those visions, he asks his guru. गुरु उनको कोई समाधान नहीं दे पाता. The guru is not able to give him any solution. सोचते हैं एक गुरु हमने जो बनाया हम उसमें फेल हो गए होंगे, हमने अच्छा गुरु नहीं बनाया. He thinks, I must have failed in making this guru my own. I did not make a good guru my own. बनारस में जाकर के बड़े बड़े अच्छे विद्वान पंडित आचार्य हैं, उनसे जाके पूछूं? Let me go and ask the great and good scholars, pandits and teachers in Banaras. तो कई महीने तक बाबा ब्राह्मणों के संग में आए. So for many months, Baba came in the company of Brahmins. बनारस की विद्युत मंडली में गए. He went to the विद्युत मंडली, meaning assembly of scholars in Banaras. बड़े बड़े अवधूतों और बड़े बड़े साधुओं से मिले. He met the great yogis and sages. उनकी शंका का समाधान किसी ने नहीं. But no one cleared his doubts. आखिरी उनकी गुरुओं से श्रद्धा हट गई. At last, he lost faith in the gurus. और वो अपने जीवन पर विचार करने लगे कि हमारे जीवन में ऐसा व्यक्ति कौन है जो हमें सबसे सच्चा साबित हुआ हमारे जीवन. And he started pondering about his life. Which person in my life proved to be the most truthful? He had a partner in his shop for 10 years. He was also his laukik, worldly relative. He too was a jeweler. But his shop didn't used to run much in this Iron Age world. Brahma Baba ने उनको अपना भागीदार बना लिया. Brahma Baba made him his partner. जब अपना सत्संग शुरू किया तो ये तय किया कि जितनी भी हमारी करोड़ संपत्ति है उससे तुम ये दुकान संभालो. When he started his satsang, he decided and said,
टेक केयर ऑफ दिस शॉप विथ ऑल माई प्रॉपर्टी वर्थ मिलियंस. और तुम्हारी रही मेहनत, योर्स विल बी द एफर्ट, और मेरा रहा पैसा, एंड माइन विल बी द मनी. जो भी कमाई हो उसमें से आधा हमको देते रहना. कीप गिविंग मी हाफ ऑफ द इनकम. हम तो जाके सत्संग मिले. आई विल गो एंड ज्वाइन द सत्संग. त्याग और तपस्या का फल उनको मीठा मिला. He obtained the sweet reward of this sacrifice and determination. भगवान उनमें प्रवेश करके उन्होंने कार्य शुरू किया. God entered him and started the task. लेकिन एकदम शुरुआत में नहीं. But not at the very beginning. पहला जो कार्य है वो उसी भागीदार के द्वारा शुरू होता है. The first task starts through that partner himself. भागीदार वो राम की आत्मा थी. द पार्टनर वॉज द सोल ऑफ राम. राम और कृष्ण यही इस सृष्टि रूपी रंगमंच के दो पहिए हैं. राम एंड कृष्ण देमसेल्व्स आर द टू व्हील्स ऑफ द स्टेज लाइक वर्ल्ड. जिनको दूसरे धर्मों में एडम और ईव, आदम और हवा कहा जाता है. दे आर कॉल्ड एडम एंड ईव और आदम एंड हवा इन अदर रिलीजन्स. वो ही माता पिता का पार्ट बजाते हैं. They themselves play the roles of the mother and the father. वास्तव में उनकी आत्माएं माता पिता का पार्ट नहीं बजाती. Actually, their souls don't play the part of the mother and the father. विश्व सृष्टि के माता पिता बनने के guts उनमें नहीं होते हैं. They themselves do not have the guts, meaning power, to become the mother and father of the world. वो सुप्रीम सोल उनमें जब प्रवेश करता है आखिरी जन्म में. When the supreme soul enters them in their last birth, तब वो माता पिता का पार्ट बजाते. Then they play the part of the mother and the father. ब्रह्मा बाबा जब कलकत्ते पहुँचे बनारस से. When ब्रह्मा बाबा arrived in Calcutta from बनारस, तो उन्होंने अपने साक्षात्कारों की सारी बात भागीदार के सामने रख दी. He told everything about his visions to his partner. और भागीदार में परमात्मा शिव ने प्रवेश होकर के उनके साक्षात्कारों का सारा क्लेरिफिकेशन दे दिया. And the supreme soul Shiv entered the partner and gave the entire clarifications of the visions he had. ज्ञान का बीज तो ब्रह्मा के बुद्ध रूपी पेट में पड़ा. The seed of knowledge was certainly sown in the stomach-like intellect of Brahma. और वो तल्लीन होकर के सत्संग में सिंध हैदराबाद में अपना कार्य शुरू कर दिया सत्संग का. And he started his task of organizing the satsang, being devoted to it in सिंध हैदराबाद. उस समय जो भक्ति मार्ग की गीता है. एट दैट टाइम द गीता ऑफ द पाथ ऑफ भक्ति, जो सर्वशास्त्र शिरोमणि गाई जाती है, विच इज कंसिडर्ड एज द क्राउन जेम ऑफ ऑल द स्क्रिप्चर्स, उसे गीता के लिए अर्थ करके सुनाई जाती. द मीनिंग ऑफ दैट वेरी गीता यूज टू बी नरेटेड. वो गीता उस समय उसके गुही अर्थ नहीं खुले थे. द डीप मीनिंग्स ऑफ दैट गीता वर नॉट रिवील्ड एट दैट टाइम. तो ऊपर ऊपर की जनरल नॉलेज सुनाई जाती. So, the superficial, general knowledge used to be narrated. जैसे गीता में आया है. Just like it has come in the Gita. आत्मा का स्वरूप बताया. अणु अणियान समनुस्मरेत्य. The form of the soul is mentioned. अणु अणियान समनुस्मरेत्य. आत्मा अणु रूप है. Meaning, the form of a soul is like an atom. तो यह बात बुद्धि में बैठाई गई. So this topic was made to sit in the intellect. ये प्रकृति के बीच चमकता है जब सचारा, जो ये इंद्रियों में कहावत है वो ये गीता के वाक्य से मिलती हुई बात है. द सेइंग अमंग द पीपल ऑफ सिंध, अ स्ट्रेंज स्टार शाइन्स इन द प्रकृति, मैचेस विद द स्टेटमेंट इन द गीता. प्रकृति प्लेस बिटवीन द टू आईब्रोज.